अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू शारिक कैटल वीडियोस। इस वक्त मैं मौजूद हूँ फैसल कुरैशी कैटल फार्म में। एक से बढ़ के एक बछड़ी का कलेक्शन मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ इस कैटल फार्म का। माशाल्लाह से ये जो बछड़ी आप देख रहे हैं ये काले अबलक में है, बहुत भरपूर वज़न में। ये गुलाबी अबलक बछड़ी आ गई है, ब्राउन कान में, बहुत अच्छी बछड़ी है। ये नुकरी बछड़ी है, पिंक नोज़ में। ये एक और आ गई है बछड़ी अबलक पेंट में। ये एक और गुलाबी बछड़ी आ गई है। माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत माल, छोटा माल है लेकिन बहुत खूबसूरत माल है। एक और पांडा बछड़ी आ गई है गुलाबी में, अबलक है ये भी बछड़ी। माशाल्लाह से गोल मटोल बचिया है, कोई कोट सिक्का नहीं है इसके अंदर। ये दोबारा गुलाबी बछड़ी आ गई है, लाइट ब्राउन कान है इसके। माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत बछड़ी है। ये भी अबलक बछड़ी आ गई है, ये भी माशाल्लाह गोल मटोल बछड़ी है। अच्छा, अभी मैं आपको ये सारी बछड़ियाँ खुलवा के भी दिखाऊंगा, भगा के भी दिखाऊंगा। इनके पास भारी बछियों का भी कलेक्शन मौजूद है, वो अभी वीडियो में आगे चल के मैं आपको दिखाऊंगा। वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लग रही हो तो मेरे चैनल को शारिक कैटल वीडियोस को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी है। ये चोलिस्तानी नुकरी बछड़ी आ गई है, माशाल्लाह से बहुत भरपूर वज़न की बछड़ी है। इसका नाफ, झालर, कान माशाल्लाह बहुत आउटस्टैंडिंग बछड़ी है। इसका वजूद देखें माशाल्लाह। माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा हेल्दी बछड़ी है, बहुत ज़्यादा एक्टिव बछड़ी है। मैं इसको भी आगे वीडियो में खुलवा के दिखाऊंगा, भगा के दिखाऊंगा। वीडियो में रहिएगा। माशाल्लाह से बहुत आलीशान बछड़ी है, मज़ा आ गया देख के इस बछड़ी को। भरम चेक करें बस बछिया के आप। बाकी ये ब्राह्मण बछड़ी है, ज़बरदस्त, बहुत अच्छे जोड़ की बछड़ी थी ये। एक और बछड़ी आ गई है, गोल मटोल बचिया है। ये दोबारा एक और ब्राह्मण बछड़ी आ गई है, ये भी माशाल्लाह से खूबसूरत बछड़ी है। वज़न में बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन खूबसूरत है। पीछे ये काला बछड़ा खड़ा हुआ है, आगे मैं इससे ज़्यादा जा नहीं सकता, बस हो गई है मेरी। बाकी मैं आपको दोबारा ये वाली बछड़ी दिखाता हूँ, अच्छी बछड़ी है माशाल्लाह ये। अब मैं आपको दिखा रहा हूँ इस फार्म का सबसे छोटा बछड़ा, घेना बछड़ा। माशाल्लाह से अपने वजूद में पूरा बछड़ा है, गोल मटोल बछड़ा है। अल्लाह ने इसे भरपूर हुस्न से नवाजा है। चलिए अब आप लोग वीडियो को एंजॉय कीजिए। मैं कुछ जानवरों के रनिंग शॉट आप लोग को दिखाता हूँ, तो वीडियो में बने रहिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।